पक्षियों की दुनिया सिर्फ खूबसूरत नहीं बल्कि हैरान करने वाली भी है। फैक्ट 1, हंस और अल्बाट्रॉस जिंदगी भर एक ही साथी के साथ रहते हैं। फैक्ट 2, आर्कटिक टर्न एक ही बार में हजारों किलोमीटर उड़ सकता है। फैक्ट 3, हमिंगबर्ड दुनिया का सबसे छोटा पक्षी होता है। फैक्ट 4, शुतुरमुर्ग दुनिया का सबसे बड़ा पक्षी है लेकिन शुतुरमुर्ग उड़ नहीं सकता। फैक्ट 5, पूरी दुनिया में 10,000 से भी ज्यादा प्रजातियों के पक्षी पाए जाते हैं और हर एक की अपनी अलग खासियत होती है। आपको पक्षियों में सबसे ज्यादा कौन सा पक्षी पसंद है? कमेंट में नाम जरूर लिखना।